close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. गाइस उम्मीद करता हूं आप लोग खैरियत से होंगे, ठीक-ठाक होंगे। गाइस अभी जो से आपने वीडियो देखी है शुरू में कीबोर्ड की, आज हम उसी की अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं, ठीक है। और आज मैं आपको बताऊंगा आप वो कैसे बाय कर सकते हैं और कहां से। और ये फुली मैकेनिकल कीबोर्ड है और फुली आरजीबी है, ठीक है। आपके प्राइस के अंदर आएगा, ठीक है, आपके बजट के अंदर आएगा और फुली बिल्ड क्वालिटी इसकी प्रीमियम है, ठीक है गाइस। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है। आपने बाय करना है, बाय करें। पूरी डिटेल आपको मैं वीडियो के अंदर जाके देता हूं। वीडियो को करते हैं शुरू बिना टाइम वेस्ट किए। तो गाइस चलिए अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं, ठीक है गाइस। तो पार्सल गाइस आप देख रहे हैं काफ़ी बड़ा, कैमरे के फ्रेम के अंदर भी फिट नहीं आ रहा, ठीक है। ये देखिए, अगर मैं ऐसे थोड़ा टेढ़ा करूँ फिर आपको नज़र आएगा। काफ़ी बड़ा पार्सल है, ठीक है, साइज़ के अंदर देख सकते हैं आप। तो प्राइस मैंने आपको इसकी बता दूँ, प्राइस इसकी है 4500 रुपया, ठीक है। अगर आप ये मंगवाएंगे दराज के अलावा, अगर आप दराज से नहीं मंगवाएंगे, अगर आप सीधा डायरेक्ट मंगवाएंगे तो फिर आपको कमी पेशी हो सकती है, ठीक है। व्हाट्सएप नंबर दे दूंगा मैं, ठीक है, जहाँ से मैंने मंगवाया है। आप वहाँ से डायरेक्ट मंगवाएंगे तो आपको कमी पेशी कर देगा वो, क्योंकि दराज वाले टैक्सेस काटते हैं, तो इसलिए ना वो प्राइस उनको हाई करनी पड़ती है, ठीक है। यहाँ पर आप इसकी देखना, प्राइस मैंने पेमेंट पहले अदा कर दी थी, तो यहाँ पर से डिलीवरी चार्जेस लगे हैं मुझे 120 रुपये, ठीक है, क्योंकि पेमेंट मैंने पहले अदा कर दी थी इसकी। तो बिस्मिल्लाह करके इसे ओपन करते हैं, ठीक है, और देखते हैं क्या चीज़ आई है। पैकेजिंग बहुत अच्छी की है, मैंने डबल पैकेट लगाए, जो से एक पैकेट है ना ये वाला, ये 10 रुपये का रहेगा दराज का शॉपर। शॉपर मैंने उतार दिया, ठीक है, पीछे एड्रेस लिखा हुआ है मेरा, ठीक है। मैंने डायरेक्ट दराज से मंगवाया, ठीक है। तो ये देख लें, ऐसी भाई ने प्यारी सी पैकेजिंग की है, ऊपर ये रैप भी किया हुआ है इन्होंने, ठीक है। ये मैं उतारता हूँ, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ये मुझे चाहिए। अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। I don't think you have any idea how fast I really am. आई थिंक इसने ऐसे खोलना, ये देखें गाइस, माशाल्लाह माशाल्लाह। मैं यहाँ से आपको कैमरा मूव करके दिखाता हूँ, ये देखें, सबसे पहले भाई ने हमें भेजा एक माउस पैड, ठीक है, ये आपको साथ में मिलेगा, ठीक है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है गाइस। और माउस पैड की क्वालिटी भी अच्छी है, ठीक है। इसको करते हैं साइड पे। फिर हमें मिलता है एक अंदर गेमिंग माउस, फुली आरजीबी और फुली फंक्शनल है, ठीक है। मेटल प्लेट है नीचे, यहाँ से आपको मैं ओपन निकाल के दिखाता हूँ। और गाइस इसकी फिनिशिंग आप देख सकते हैं, और मैं आपको लाइट भी ऑन करके दिखा देता हूँ, ठीक है गाइस। ये देखिए लाइट मैंने ऑन किया तो अब आपको ज़्यादा डिटेल पता लग रही है, ठीक है। और इसकी जो सी केबल है, ब्रांडेड केबल है, देख सकते हैं, लो क्वालिटी की नहीं है केबल, ठीक है। तो इसको रखते हैं साइड पे। और ये हमारा मेन प्रोडक्ट, गोल्डन कीबोर्ड, फुली मैकेनिकल और फुली राइटिंग वाला, माशाल्लाह। ये देखें गाइस, ये कीबोर्ड है,
इसकी ऊपर की प्लेट एलुमिनियम की आपको नज़र आ रही होगी, इसकी शाइन। ठीक है, भाई ने बहुत अच्छा कलर भेज दिया, गोल्डन। ठीक है, गोल्डन मेरा फेवरेट है। ठीक है, और जो इसकी भी केबल है ये भी ब्रांडेड है। ठीक है, आप देख सकते हैं। ठीक है, ये पेशावर से आया। ठीक है, और पेशावर से आया। और इसकी बैक साइड पे मैं आपको दिखा दूँ, ये देखें बैक साइड पे आपको मिल जाती हैं चीज़ें यहाँ पर। ये आपको की स्विचर मिल जाता है। ठीक है, की ये निकालने के लिए। ठीक है, और ये इसका मॉडल देख लें। ठीक है, जापानीज़ कीबोर्ड है। ठीक है, और गाइस इसका साउंड ज़रा सुनें, फुली मैकेनिकल का ज़रा। ठीक है, और हमें इसके नीचे मिल जाते हैं इसके कुछ मैनुअल वगैरह। ठीक है, ये आप देख सकते हैं। ठीक है, ये चाइनीज़ में भी लिखे हैं और इंग्लिश में भी ट्रांसलेट इन्होंने किए हुए हैं। ठीक है, ये यहाँ पर लिखा हुआ है। ठीक है गाइस, काफ़ी सेटिस्फाइड हूँ मैं। ठीक है भाई से, और मैं इसको भी प्ले करता हूँ तो फिर देखते हैं क्या रिजल्ट मिलता है। ठीक है, इसको मैं अभी लगा के दिखाता हूँ आपको पीसी पे। लाइट्स मैं ऑफ़ करता हूँ गाइस, फिर आपको इसका व्यू दिखाता हूँ मैं। कीबोर्ड ऑन हो गया, लाइटिंग आप देख सकते हैं, और पीसी की लाइटिंग मैं ऑफ करता हूँ। ठीक है, अभी लाइट काफ़ी ज़्यादा है तो मैं लाइट आपको क्लोज करके भी दिखाता हूँ। ठीक है, इसके फंक्शन भी काफ़ी ज़्यादा है। ये देखें, फंक्शन की मैंने दबाई और ये होम, ये देखें। अभी मैं लाइट्स ऑफ करता हूँ, आपको दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं गाइस, बैक लाइट भी मैं ऑफ कर देता हूँ पीसी की। ये देखो गाइस, फुली लाइटिंग वाला है। ठीक है, आप देख सकते हैं फुली लाइट्स आपको नज़र आ रही है यहाँ पर। ठीक है, अभी मैं फंक्शन की दबाता हूँ दोबारा से। ये देखें गाइस, अभी ये जो सा कलर है, जो सी भी मैं की प्रेस करूँगा ना, ये वही कलर सेलेक्ट करेगा। आप देख सकते हैं, एन किया, एम किया, और फुली मैकेनिकल है। देख सकते हैं गाइस आप, एक ये मोड है, ये अब होती कम हो रहा है और होती ज़्यादा हो रहा है। ठीक है, एक ये फंक्शन है गेमिंग के लिए। ठीक है, गेमिंग के लिए हमें ये वाली कीज़ चाहिए होती हैं, और ये वाली। ठीक है, गेमिंग मोड है। ये फुली लाइटिंग वाला है। ठीक है, इसमें 15 मोड है। ये पूरा रो वाला। ठीक है, ऊपर से नीचे आएगा, एक लाइन पूरी होती होगी। अब इसकी ब्राइटनेस हम ज़्यादा भी कर सकते हैं। ये इसकी ब्राइटनेस मैंने ज़्यादा कर दी है। इसकी ब्राइटनेस ज़्यादा करके दिखाता हूँ आपको। ये कम होगी ब्राइटनेस, ये फुल हो गई है। ठीक है, और काफ़ी ज़्यादा फंक्शन है गाइस। ठीक है, और मैं अभी आपको ये माउस भी लगा के दिखा देता हूँ साथ साथ।
ये लगा गाइस, ये भी RGB माउस है, ठीक है, देख सकते हैं आप, ठीक है। ये मैं इसके ऊपर से बटन प्रेस करूँगा, इसके साथ में वो स्पीड भी ज़्यादा होगी, IDP जिसे कहते हैं DPs, ठीक है। और ये देखिए कलर भी चेंज हो रहे हैं, ठीक है गाइस, आप देख सकते हैं कलर भी चेंज हो रहे हैं इनके, माउस के भी कलर चेंज होते हैं, ठीक है, आप कर सकते हैं माउस के भी कलर, ठीक है। वो देखो अब ऑटोमेटिक भी कलर चेंज हो रहे हैं इसके आपको मैं हॉट फंक्शन दिखा देता हूँ। ये भी जो से मैं की प्रेस करूँगा ना, ये वहीं पर आ गया, ठीक है, फंक्शन की दोबारा, ये फिर वो ये आ गया, ठीक है, कभी कम कभी ज़्यादा। तो ये गेमिंग मोड आ गया, ठीक है, गेमिंग मोड के लिए ये वो लाइट वाला एक ही मोड है, एक ही वाला मोड है, एक ही मोड है गाइस। अगर आप कोई भी बटन प्रेस करेंगे ये पूरी वेव जाएगी, ठीक है, पूरी वेव जा रही है इनकी, देख सकते हैं आप, पूरी वेव जा रही है इनकी इसकी। मैं आपको मोबाइल पास लेके दिखाता हूँ, ये देखें गाइस, तो अभी बटन प्रेस कर रहा हूँ तो पूरी वेव जा रही है, ठीक है। दोबारा फंक्शन की, अब ये जो सा बटन दोबारा वही वाला एरिया की लाइट्स ऑन हो रही है, ठीक है, दोबारा से फंक्शन, और ये फुली हो गया RGB, ठीक है। ये रैम्बो राइट्स के अंदर गाइस कीबोर्ड है, आप इनकी डिटेल वगैरह देख सकते हैं, ये आप इनकी डिटेल्स देख सकते हैं, ठीक है। और चेरी कीज़ के साथ आता है, चेरी ब्लू कीज़ के साथ मैं आपको ये की निकाल के भी दिखाता हूँ, लाइट्स ऑन कर लूँ मैं, ठीक है। ये मैंने लाइट ऑन कर ली, ठीक है। तो अभी आपको मैं कोई की निकाल के दिखाता हूँ, मैं आपको हाथ से निकाल के दिखाता हूँ, ये देखें गाइस, ये मैंने की बाहर निकाल ली इसकी, और की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है, ठीक है, आप देख सकते हैं, लो क्वालिटी नहीं है। और ये देखेंगे इसकी स्विचेस हैं, ब्लू स्विचेस हैं, ठीक है, और अच्छे से स्विचेस हैं गाइस। इसकी अब साउंड ज़रा सुने, ठीक है, अभी मैं इसको लगा लेता हूँ दोबारा से ऊपर, ये आपने देख लिया, ठीक है गाइस। लिंक डिस्क्रिप्शन में गाइस। वीडियो पसंद है वीडियो को कीजिए लाइक, चैनल की सब्सक्राइब, ठीक है। मिलते रहेंगे आपको ऐसी अनबॉक्सिंग की वीडियो के साथ, ठीक है। और गाइस जिसने बाय करना है गाइस, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और गाइस बहुत अच्छी क्वालिटी है, मैं बहुत सेटिस्फाइड हूँ, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो सा ये एलुमिनियम का जो सा ये मिलता है ना कीबोर्ड में, ये मिलता नहीं है, ये देखें फ्रेम एलुमिनियम का है, ठीक है। और ये अलो जो से अलो कहते हैं एलुमिनियम, ठीक है, वो वाला है, और काफ़ी अच्छी क्वालिटी है, और मैं बहुत सेटिस्फाइड हूँ, ठीक है, ठीक है गाइस। अगर आप डायरेक्ट मंगवाएंगे, ठीक है, तो उसमें आपको एडवांस पेमेंट करनी पड़ेगी, ठीक है। अगर आप कैश ऑन डिलीवरी या जैसे भी मंगवाते हैं दराज से, आप दराज से मंगवा सकते हैं, फिर आपको प्राइस लेस नहीं होगी, ठीक है, उतनी रहेगी 4500 रुपया, ठीक है। आप सिंपल कीबोर्ड भी मंगवा सकते हैं, ठीक है, और सिंपल माउस भी मैं आपको लिंक दे दूँगा उनका पूरा शॉप का, ठीक है। और मेरा नीचे शाउट आउट देंगे तो आपको डिस्काउंट भी कर देंगे भाई, ठीक है, मेरे चैनल का नाम देंगे, ठीक है। और ये देख लें, और मिलते हैं गाइस फिर ऐसी ही नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आई वीडियो की लाइक, चैनल की सब्सक्राइब। ओके, अल्लाह हाफिज़।